नमस्कार दोस्तों, आज अपन बात करेंगे गिलोय के फायदे। गिलोय के पौधे आप देख सकते हो, पत्ती और ये अपने पौधे हैं। इसके जो डंठल है उसका यूज काफी होता है। ये डंठल का यूज आप क्या कहते हैं तोड़कर दातुन भी कर सकते हैं, जिससे कि मतलब आप इसके रस होता है वो जितना अंदर लेंगे उतना फायदा करेगा। वो उसमें क्या होता है कि रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में, मतलब इम्यूनिटी बढ़ाने में अपना बहुत काम आता है। जैसे तेज बुखार हो, अचानक से कई बार चीजें क्या है कमजोरी भी आ जाती है, तो उसमें भी यूज कर सकते हो। आजकल बुखार बहुत चल रहा है, वायरल मतलब सीजनल जो वायरल वायरल फैलती है बीमारियां का, उसमें भी यूज कर सकते हो। इसके पत्ती को उबाल कर काढ़ा बना के पी सकते हैं। तो बहुत सारे फायदे हैं इस गिलोय का, तो आप जरूर यूज करो।